हमारे बजिज क्या खा रहे हैं। तो आज हमने इन्हें सरप्राइज़ दिया है हरिगार पत्ते के साथ। तो आप सोच रहे होंगे कि ये किस तरह बजिज की हेल्प करती है। तो ये ग्रीन वेजिटेबल उन्हें ताकत देती है, उन्हें गर्मी के मौसम में टेम्परेचर से लड़ने में हेल्प करती है। आप भी अपने बजिज को और सारे बर्ड्स को ग्रीन वेजिटेबल दे के सरप्राइज करें। पालक में कई तरह के विटामिन पाए जाते हैं, विटामिन ए, सी, के और ई। और सबसे इम्पोर्टेंट, पालक में विटामिन B9 और आयरन भी होता है। इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी तो वीडियो को शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करें। बाय बाय।